भाई क्या सही में छींक आने से इंसान की मौत हो सकती है? तो देखो पहले समझना पड़ेगा छींक आती क्यों है। जब भी हमारी नाक में डस्ट पार्टिकल जम्स घुस जाते हैं तो ब्रेन के पास सिग्नल जाता है कि इन्हें बाहर निकालना है, तो ब्रेन छींक की मदद से जम्स को बाहर निकालता है। अब देखो जब भी हमारी छींक 160 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से, मतलब इतना ज़्यादा फोर्स और प्रेशर लगता है कि अगर छींक रोकी तो यह प्रेशर तुम्हारी बॉडी के अंदर कान के पर्दे फट सकते हैं, तुम्हारी आंखें एकदम लाल होकर फूल सकती हैं, ब्रेन में इन्फेक्शन हो सकता है, पर मरोगे नहीं शायद।